Hello students, in today's video we will discuss about the gas detectors. So you can see this is a gas detector. In a gas detector we take a gas filled chamber. So this is a cylindrical chamber in which gas or air is filled, and at the center there is an electrode which is insulated from this cylinder wall. So this central electrode is known as anode, and the wall of this cylinder will act like cathode. So the anode which is at the center, it is connected to the positive terminal of the battery, which is at positive potential, and the cathode is at negative potential, which is connected to the negative terminal of this battery. Now what happens if the incident ionizing radiation enters this chamber? So let us see. So when the radiation which is to be detected, it enters into this gas filled chamber, then what happens? Then ionization takes place. Okay, so what is ionization? You know that the gas is having the gas atoms. So these how does this ionization occurs? When the incident radiation, it strikes with the collides with the outermost electron of the atom, then the electron get free, okay, so and a positive ion is formed. So when the incident ionizing radiation, it enters the gas filled detector, then due to the inelastic collision, electrons and the positive ions are formed. Okay, तो ये जो electrons और positive ions बने हैं, अब because of the potential difference between the cathode and anode, this electron will move towards the anode which is at positive potential, and this positive ions will move towards the cathode which is at negative potential. Okay, and when these electrons they reach the anode, then they will go through this circuit in this direction, and it will give rise to a pulse when it passes through some resistance. Okay, and then the electron will go back to the walls of this chamber which is acting like cathode, and here the positive ions are collected. So here the electron will again combine with the positive ions and becomes neutral. Okay, so this is the basic working of the gas detectors. Now in case of gas detectors, the pulse signals which we are getting means the height of the pulse signal, it is proportional to the number of electrons reaching the anode. Means how much electrons are reaching, how many electrons are reaching at the anodes, and it also depend upon two factors. One is the external voltage, कि बाहर से आप किस पे कितनी वोल्टेज दे रहे हो, और दूसरा ये किस पे डिपेंड करता है, इट डिपेंड्स अपॉन द इनिशियल आयनाइजेशन. इनिशियल आयनाइजेशन का मतलब क्या है, कि वेदर द पल्स हैज़ बीन प्रोड्यूस्ड बाय द अल्फा पार्टिकल विच इज़ हैविंग हाई आयनाइजिंग पावर, और इट इज़ कॉज्ड बाय अ बीटा पार्टिकल विच इज़ हैविंग अ लो आयनाइजेशन पोटेंशियल. ओके, सो the height of the pulse in a gas detector, it is dependent upon these two factor, external voltage and the initial ionization event. Say we will discuss that if we increase the applied voltage, then how the pulse height will vary, and also we will see the effect of the initial ionization. Means we will see that if we take an alpha particle which is having high ionizing power, and if we take a beta particle which is having a low ionizing power, then how the pulse height will vary in the different regions. Okay, so first of all let us discuss the recombination region. So this region is the first region,
एंड दिस रीजन इज नोन एज रिकम्बिनेशन रीजन। अब इसको रिकम्बिनेशन रीजन क्यों बोलते हैं? देखो बच्चों, जो इनिशियल आयनाइजिंग रेडिएशन है, जैसे ही ये चैम्बर में एंटर होगी तो क्या होगा, पॉजिटिव आयन्स और इलेक्ट्रॉन्स प्रोड्यूस हो रहे हैं। लेकिन अगर ये वोल्टेज बहुत कम है, मीन्स द इलेक्ट्रिक फील्ड इट इज़ वेरी लेस, दैट द आयन्स एंड इलेक्ट्रॉन्स विच वर प्रोड्यूस्ड इन दिस चैम्बर कुड नॉट रीच द रिस्पेक्टिव इलेक्ट्रोड्स, मीन्स दे रिकम्बाइन विद वन अनदर, तो रिकम्बिनेशन हो जाएगा। ठीक है, रिकम्बिनेशन क्यों होगा? क्योंकि जो बाहर से जो हम इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई कर दे रहे हैं या जो वोल्टेज हम दे रहे हैं एनोड और कैथोड के बीच में, वो इतनी सफिशिएंट नहीं है कि वो इन चार्जेस को सेपरेट कर पाए, जिसकी वजह से ये दोनों रिकम्बाइन हो जाएंगे और आउटपुट में आपको कोई भी पल्स नहीं मिलेगी। ओके, सो सपोज अगर इनिशियली आपके 100 आयन पेयर्स बन रहे हैं और 100 के 100 कंबाइन हो रहे हैं, देन यू विल गेट नो पल्स, आपको कोई पल्स नहीं मिलेगी। लेकिन जैसे जैसे आप इस वोल्टेज को इंक्रीज करोगे, तो वोल्टेज इंक्रीज करने से क्या होगा, जो रिकम्बिनेशन है वो डिक्रीज होता जाएगा। रिकम्बिनेशन डिक्रीज होने का मतलब क्या है कि 100 में से, जैसे वोल्टेज आपने बढ़ाना शुरू किया, 100 में से 10 इलेक्ट्रॉन पहुंच गए, फिर आपने और बढ़ाया, फिर 50 इलेक्ट्रॉन पहुंच गए, फिर आपने इसको और बढ़ाया, 90 इलेक्ट्रॉन्स पहुंच गए। तो इसका मतलब क्या है, रिकम्बिनेशन रीजन में जब आप वोल्टेज को इंक्रीज करोगे तो वैसे वैसे रिकम्बिनेशन कम होगा और जो पल्स की हाइट है वो इंक्रीज होती जाएगी। ठीक है, तो एक तो ये है। तो अगर हम इसको ड्रॉ करें, एज द अप्लाइड वोल्टेज इज इंक्रीज देन द पल्स हाइट विल आल्सो इंक्रीज लाइक दिस। ओके, सो इन द फर्स्ट रीजन एज द अप्लाइड वोल्टेज इज इंक्रीज्ड द पल्स हाइट विल इंक्रीज। तो ये तो हमने एक फैक्टर देखा अप्लाइड वोल्टेज का। अब हम दूसरा फैक्टर देखेंगे, इनिशियल आयनाइजेशन। इनिशियल आयनाइजेशन मीन्स अगर हम अल्फा पार्टिकल लें और बीटा पार्टिकल लें, आपको पता है अल्फा पार्टिकल की आयनाइजिंग पावर ज़्यादा होती है। आयनाइजिंग पावर ज़्यादा होने का मतलब क्या है, अल्फा पार्टिकल सपोज इनिशियली 100 आयन इलेक्ट्रॉन आयन पेयर प्रोड्यूस कर रहा है और जो बीटा पार्टिकल है इसके कंपैरिजन में बहुत कम। ये हमने जब सेकेंड यूनिट किया था तो हमने किया था, अल्फा पार्टिकल हैव लो आयनाइजिंग पावर एज कम्पेयर टू द बीटा पार्टिकल। सो इफ इट इज़ प्रोड्यूसिंग सपोज 100 आयन इलेक्ट्रॉन पेयर एंड सपोज दैट द बीटा पार्टिकल इज प्रोड्यूसिंग द 10 आयन इलेक्ट्रॉन पेयर, तो ऑब्वियसली इसकी जो पल्स हाइट होगी, अल्फा पार्टिकल की जो पल्स हाइट होगी, दैट विल बी ग्रेटर एज कम्पेयर टू दैट ऑफ द बीटा पार्टिकल। सो हाउ कैन वी शो दिस इन दिस कर्व, वी कैन शो लाइक दिस। ओके, सो दिस इज द पल्स हाइट फॉर द बीटा पार्टिकल विच इज हैविंग लो आयनाइजिंग पावर एंड दिस इज द कर्व फॉर द अल्फा पार्टिकल विच इज हैविंग द हाई आयनाइजिंग पावर। ओके, सो लेट अस सी व्हाट इन द The applied voltage is so small that the electric field is not sufficient to remove the ions and the electrons apart for their collection at the electrodes and therefore ions and electrons recombine. So this region is known as recombination region and with the increase of the applied voltage the ions and the electron move towards the opposite electrodes and therefore the rate of combination decreases. So this is the first region which is known as the recombination region. अब हम देखते हैं कि अगर हम voltage को और बढ़ाएंगे तो क्या होगा। Now let us come to the second region, that is the ionization chamber region. So in the second region, आप देखो
इन द फर्स्ट रीजन हमने क्या बोला, रिकम्बिनेशन रीजन है, और जब आपकी अप्लाइड वोल्टेज इतनी हो जाएगी कि जो रिकम्बिनेशन है वो ज़ीरो हो जाएगा. इसका मतलब क्या है कि सपोज इनिशियली आपके 100 इलेक्ट्रॉन और पॉजिटिव आयन बन रहे थे, तो सारे के सारे जो हैं वो अपोजिट इलेक्ट्रोड्स पे पहुंच जाएंगे. द इलेक्ट्रॉन्स ऑल दी दिस इलेक्ट्रॉन्स एंड दी पॉजिटिव आयन्स गेट सेपरेटेड, देन वी कैन से दैट द रिकम्बिनेशन विल बिकम ज़ीरो. ठीक है, सो इन द सेकेंड रीजन द वोल्टेज इज सच दैट द रिकम्बिनेशन बिकम्स अलमोस्ट नेग्लेक्टिबल एंड दी और इस रीजन में अगर हम फर्दर वोल्टेज को इंक्रीज करेंगे तो क्या होगा, देयर द पल्स हाइट विल रिमेन कॉन्स्टेंट. क्योंकि 100 इनिशियली अगर फॉर्म हो रहे थे तो 100 के 100 पहुंच गए, तो इसका मतलब क्या है, जो पल्स हाइट है दैट विल रिमेन कॉन्स्टेंट इन दिस रीजन. तो जैसे जैसे आप वोल्टेज को इंक्रीज करोगे वैसे वैसे क्या होगा, जो पल्स हाइट है दैट विल रिमेन constant, it will not change. Clear? So now the voltage is sufficient enough to cause all the ions formed to move towards respective electrodes so that the recombinations of ions are negligible. Okay? And the pulse height is independent of the applied voltage. So is region mein aap voltage ko बढ़ाओगे तो जो पल्स हाइट है वो सेम रहेगी, दैट विल नॉट चेंज टिल अ वोल्टेज इज रीच्ड एट विच सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन्स आर प्रोड्यूस्ड इन द गैस. तो इस पॉइंट पे आपकी सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन बनना शुरू करेंगे, वो हम नेक्स्ट रीजन में पढ़ेंगे कैसे. तो ये जो रीजन है इसको हम क्या बोलते हैं, सेचुरेशन रीजन, या हम इसको बोलते हैं आयनाइजेशन चैम्बर रीजन, क्योंकि यहाँ पे सेचुरेशन आ गई है पल्स हाइट में. एंड इट शुड बी नोटेड दैट द पल्स हाइट इन दिस रीजन डिपेंड अपॉन द एनर्जी ऑफ द पार्टिकल. तो यहाँ पे देखो पल्स हाइट, दिस इज फॉर द बीटा पार्टिकल एंड दिस इज फॉर द अल्फा पार्टिकल. तो स्टिल इन दिस रीजन द पल्स हाइट विल बी ग्रेटर फॉर द अल्फा पार्टिकल एज कंपेयर टू द बीटा पार्टिकल. ओके, एंड इन दिस रीजन, इस रीजन में जो गैस डिटेक्टर काम करेगा उसको हम क्या बोलते हैं, आयनाइजेशन चैम्बर बोलते हैं. ठीक है, सो दिस इज द सेकेंड रीजन. नाउ लेट अस कम टू द थर्ड रीजन विच इज द प्रोपोर्शनैलिटी काउंटर. जैसे नाम से ही सजेस्ट हो रहा है, प्रोपोर्शनैलिटी काउंटर. अब इस रीजन में क्या होगा, देयर विल बी गैस मल्टीप्लीकेशन. अब गैस मल्टीप्लीकेशन कैसा होगा, देखो यहाँ तक आपका जो पल्स हाइट है दैट रिमेन्स कॉन्स्टेंट, सेचुरेट रहेगी, लेकिन जैसे ही इसके बाद आप इंक्रीज करोगे वोल्टेज देन देयर विल बी गैस मल्टीप्लीकेशन. अब गैस मल्टीप्लीकेशन क्या होता है, देखो सपोज ये आपकी इनिशियल आयनाइजिंग पार्टिकल है, तो जब ये चैम्बर में एंटर कर रहा है तो सपोज इनिशियली इसने कितने इलेक्ट्रॉन प्रोड्यूस किए, इट प्रोड्यूस्ड 4 इलेक्ट्रॉन्स. ठीक है, सो दिस इज द ओरिजिनल आयनाइजेशन इवेंट, जो कि इनिशियल जो आपके रेडिएशन आ रही है उसकी वजह से ये 4 इलेक्ट्रॉन आयन पेयर प्रोड्यूस हुए, एंड दीज इलेक्ट्रॉन्स विल मूव टूवर्ड्स द एनोड. एंड व्हेन दीज इलेक्ट्रॉन्स विल मूव टूवर्ड्स द एनोड देन व्हाट विल हैपन, द वोल्टेज इज द अप्लाइड वोल्टेज इज वेरी हाई and due to which the electric field felt by the electron will increase. तो इससे क्या होगा, the energy of the electron will increase, it will get accelerated as it move towards the anode. तो इससे क्या होगा, ये जो electron है जिसको हम बोलेंगे primary electron, ये electron क्या करेगा, जो gas molecule है जब ये इस गैस चैम्बर से मूव करेगा टुवर्ड्स दी एनोड, तो इसके रास्ते में जो गैस मॉलिक्यूल्स, जो गैस एटम्स आएंगे उनको भी ये आयनाइज कर देगा.
ठीक है, तो ये एक इलेक्ट्रॉन, प्राइमरी इलेक्ट्रॉन, इट विल प्रोड्यूस अ सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन, मीन्स इट विल कॉज दी आयनाइजेशन, एंड देन दिस सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन एंड द प्राइमरी इलेक्ट्रॉन विल अगेन कॉज दी आयनाइजेशन, एंड इन दिस वे एन एवलांचे ऑफ दी इज क्रिएटेड इन दिस चैम्बर। तो अगर इनिशियली चार इलेक्ट्रॉन आपके बन रहे थे, तो चारों से आपके पास चार एवलेंचे प्रोड्यूस हो गए, तो इसका मतलब क्या है, एट दी एनोड यू विल गेट वेरी लार्ज नंबर ऑफ दी इलेक्ट्रॉन्स। सो दिस लार्ज नंबर ऑफ दी इलेक्ट्रॉन विल नाउ इंक्रीज दी हाइट ऑफ दी पल्स। और इस चैम्बर में क्या होगा कि जैसे जैसे आप वोल्टेज को बढ़ाओगे, वैसे वैसे जो पल्स की हाइट है वो इंक्रीज होगी। तो इसीलिए इसको बोलते हैं हम प्रोपोर्शनैलिटी काउंटर, मींस दी हाइट ऑफ द पल्स विल इंक्रीज एज वी इंक्रीज दी वोल्टेज। सो देयर इज अ प्रोपोर्शनैलिटी बिटवीन दी पल्स हाइट एंड दी अप्लाइड वोल्टेज। क्लियर? तो अब इसको देख लेते हैं। इन दिस रीजन विच इज नोन एज प्रोपोर्शनैलिटी काउंटर रीजन, गैस मल्टीप्लीकेशन फिनोमिना सेट्स इन। द अप्लाइड वोल्टेज इज सच दैट द इलेक्ट्रॉन्स प्रोड्यूस्ड बाय द प्राइमरी आयनाइजेशन आर एक्सेलरेटेड टू द एनर्जीज दैट दीज इलेक्ट्रॉन कैन कॉज द सेकेंडरी आयनाइजेशन बाय कोलाइडिंग विद द गैस मॉलिक्यूल्स। ओके, नाउ दीज इलेक्ट्रॉन्स एंड द दोज विच वर प्रोड्यूस्ड इन द सेकेंडरी आयनाइजेशन आर अगेन एक्सेलरेटेड बाय द अप्लाइड वोल्टेज टू कॉज द फर्दर आयनाइजेशन। तो ये एक क्यूमुलेटिव प्रोसेस सेट हो गया, इसको हम बोलते हैं एन एवलेंचे ऑफ द इलेक्ट्रॉन्स, या हम इसको टाउनसेंड एवलेंचे भी बोलते हैं। इट इज प्रोड्यूस्ड इन द गैस चैम्बर नियर द एनोड। नाउ ड्यू टू द सेकेंडरी आयनाइजेशन द चार्ज कलेक्टेड एट द एनोड विल बिकम वेरी लार्ज। तो उससे क्या होगा, एज द नंबर ऑफ द आयन पेयर फॉर्म्ड बाय द कोलिजन एज ईच इलेक्ट्रॉन प्रोड्यूस्ड इन द प्राइमरी आयनाइजेशन ट्रेवल्स टूवर्ड्स द सेंट्रल वायर इज नोन एज द गैस मल्टीप्लीकेशन फैक्टर। गैस मल्टीप्लीकेशन फैक्टर ये है कि बच्चों एक जो प्राइमरी इलेक्ट्रॉन है वो कितने सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन प्रोड्यूस करेगा एज इट मूव टूवर्ड्स दी एनोड, इट इज नोन एज दी गैस मल्टीप्लीकेशन फैक्टर। ओके, नाउ इन दिस रीजन द डिटेक्टर गिव्स पल्सेस ऑफ डिफरेंट हाइट्स डिपेंडिंग अपॉन वेदर द मीन्स इनिशियल आयनाइजेशन पे भी डिपेंड करेगा। तो अल्फा पार्टिकल के लिए जो पल्स हाइट है दैट विल बी मोर एज कम्पेयर टू द बीटा पार्टिकल। दस द पल्स हाइट इन दिस रीजन इज प्रोपोर्शनल टू द इनिशियल आयनाइजेशन कॉज्ड बाय द पार्टिकल एंटरिंग द चैम्बर। ड्यू टू दिस रीजन थ्री इज नोन एज द प्रोपोर्शनल रीजन। ओके, एंड इस रीजन में जो आपका डिटेक्टर काम करता है उसको हम बोलते हैं प्रोपोर्शनैलिटी काउंटर। ये हम आगे डिटेल में पढ़ेंगे। सो प्रोपोर्शनैलिटी काउंटर ऑपरेट्स इन दिस रीजन एंड कैन बी यूज टू डिस्टिंग्विश बिटवीन द पार्टिकल ऑफ डिफरेंट एनर्जीज एंड आयनाइजिंग पावर। ओके, तो डिफरेंशिएट कैसे करेगा, जिस पल्स की हाइट कम होगी इट मीन्स इट इज हैविंग अ लो आयनाइजिंग पावर, अगर पल्स की हाइट ज्यादा होगी इट मीन्स इट इज हैविंग द हाई आयनाइजिंग पावर। सो दिस विल गिव यू द आइडिया ऑफ द पार्टिकल विच इज एंटरिंग द गैस चैम्बर। नाउ लेट अस डिस्कस द फोर्थ चैम्बर, फोर्थ रीजन, एंड दिस इज नोन एज द रीजन ऑफ लिमिटेड प्रोपोर्शनैलिटी। अब थर्ड रीजन के बाद जब आप अप्लाइड वोल्टेज को इंक्रीज करोगे तो जो प्रोपोर्शनैलिटी थी पल्स हाइट और अप्लाइड वोल्टेज के बीच में दैट विल गेट डिस्टर्ब, मीन्स इंक्रीज तो होगी पल्स हाइट बट इट इज नॉट प्रोपोर्शनल, इस तरीके से इंक्रीज होगी। ठीक है, तो इसीलिए हम इसको बोलते हैं रीजन ऑफ लिमिटेड प्रोपोर्शनैलिटी एंड दिस रीजन इज ऑफ नो यूज। ये किसी इसको हम
डिटेक्टर्स के लिए यूज नहीं करते हैं इस रीजन को. सो इफ द अप्लाइड वोल्टेज इज फर्दर इंक्रीज द पल्स हाइट इंक्रीजेज विद द वोल्टेज बट नो लॉन्गर प्रोपोर्शनल टू द इनिशियल आयनाइजेशन प्रोड्यूस्ड बाय द पार्टिकल एंटरिंग द चैम्बर. सो द रीजन फोर इन दिस इन विच द प्रोपोर्शनैलिटी बिटवीन द कलेक्टेड चार्ज एंड द इनिशियल आयनाइजेशन ब्रेक्स ग्रेजुअली इज कॉल्ड द रीजन ऑफ लिमिटेड प्रोपोर्शनैलिटी एंड इज ऑफ नॉट एनी यूज. ओके, तो इसका मतलब क्या है कि यहाँ पे जो है पल्स की हाइट है वो तो इंक्रीज हो रही है बट द प्रोपोर्शनैलिटी विद द इनिशियल आयनाइजेशन इट इज no longer proportional. So that is why this is known as region of limited proportionality. Now let us discuss the fifth region which is known as the Giger region. अब क्या है कि अगर हम इसके बाद वोल्टेज को इंक्रीज करेंगे तो क्या होगा. अब देखो बच्चों, ये जो रीजन है, दिस रीजन इज अ वेरी सेंसिटिव रीजन. सेंसिटिव इन द सेंस कि अगर इवन वेरी लो आयनाइजिंग रेडिएशन भी इस डिटेक्टर इस रीजन के अंदर एंटर करेगा तो दैट विल आल्सो बी डिटेक्टेड. इसमें यहाँ पे आप फिगर में देख सकते हो कि सपोज इनिशियली सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन प्रोड्यूस हो रहा है लेकिन जो अप्लाइड वोल्टेज इतनी ज़्यादा है कि जब ये इलेक्ट्रॉन एनोड की तरफ जाएगा देन इट विल फॉर्म सो मेनी सेकेंड इट विल फॉर्म द सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन एंड द फोटोन्स. दिस फोटोन्स विल देन अगेन गिव राइज टू द सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन्स. तो इसका मतलब क्या है, देयर इज लार्ज अ चेन ऑफ एवलेंचे इज फॉर्म नियर द एनोड. सो इट मीन्स क्या है कि इवन अगर आपका जो पार्टिकल है, जो आयनाइजिंग पार्टिकल है जिसको आपने डिटेक्ट करना है, उसकी बहुत ही कम आयनाइजिंग पावर है जिससे कि वो सिर्फ एक ही आयन इलेक्ट्रॉन पेयर प्रोड्यूस कर पा रहा है, देन दैट कैन आल्सो बी डिटेक्टेड बाय दिस डिटेक्टर विच वर्क्स इन दिस रीजन. ओके, सो विद द फर्दर इंक्रीज इन द अप्लाइड वोल्टेज द रीजन फाइव इज ऑब्टेन्ड इन विच द पल्स हाइट इज वेरी लार्ज बिकॉज द चार्जेस विच इज रीचिंग द एनोड इज वेरी लार्ज. सो वी कैन से दैट द हाइट विल बी वेरी लार्ज एंड द हाइट ऑफ द पल्स इज इंडिपेंडेंट ऑफ द इनिशियल आयनाइजेशन. इस रीजन में हम ये नहीं बता सकते कि जो इनिशियल आयनाइजेशन है वो किसकी वजह से हुआ है, किस पार्टिकल लो आयनाइजिंग पार्टिकल की वजह से हुआ है या हाई आयनाइजिंग पार्टिकल की वजह से हुआ है. तो यहाँ पे अगर हम पल्स हाइट ड्रॉ करें तो पल्स हाइट आपको इस तरीके से मिलेगी. ठीक है, द पल्स हाइट विल इंक्रीज बट इट इज नॉट डिपेंडिंग अपॉन द इनिशियल आयनाइजेशन. यू विल गेट अ सिंगल पल्स like this. Okay, so all the particles gives pulses of same height irrespective of their energies and the initial ionization. चाहे वो initially एक electron ion pair बना रहा है या वो 10 electron ion pair बना रहा है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा pulse height पे. You will get the same pulse height in this region. And this region is known as Giger region. And the detector which operates in this region, it is known as the GM counter or Giger-Müller counter. And this region, as I have said, it is a very sensitive region. And even a single ion pair formed in the chamber can produce a pulse in this region. Okay. Now come to the sixth region. Sixth region mein kya hai? It is the continuous discharge region. तो अब क्या है कि गीगर रीजन के बाद जब आप आगे वोल्टेज इंक्रीज करोगे तो इवन अगर आपका कोई इंसिडेंट रेडिएशन नहीं भी है देन आल्सो यू विल गेट अ कॉन्टिन्यूस डिस्चार्ज इन दिस रीजन. सो दैट इज़ व्हाई दिस रीजन इज ऑफ नो यूज़. सो व्हेन द काउंटर एंटर्स इन द कॉन्टिन्यूस डिस्चार्ज रीजन वेयर द मल्टीपल पल्सेज आर ऑब्टेन्ड एंड दीज पल्सेज आर नॉट बिकॉज ऑफ द इंसिडेंट रेडिएशन, इट इज़ ओनली बिकॉज ऑफ द इंक्रीज
फील्ड या इंक्रीज्ड वोल्टेज. सो दिस रीजन इज ऑफ नो यूज. सो इफ वी लुक एट द कंप्लीट डायग्राम, मीन्स ऑन द वाई एक्सिस वी आर हैविंग द नंबर ऑफ आयंस कलेक्टेड और द पल्स हाइट, एंड दिस इज द अप्लाइड वोल्टेज. सो हियर यू कैन सी द डिफरेंट सिक्स रीजन्स. फर्स्ट रीजन इज नोन एज द रिकम्बिनेशन रीजन्स, मीन्स द इलेक्ट्रिक फील्ड इज सो स्मॉल दैट द आयंस एंड द इलेक्ट्रॉन्स आर नॉट सेपरेटेड बाई द इलेक्ट्रोड्स एंड दे विल रिकम्बाइन. एंड एज द अप्लाइड वोल्टेज इज इंक्रीज द रिकम्बिनेशन डिक्रीजेज एंड द पल्स हाइट विल इंक्रीज. In the ionization chamber, what will happen? The pulse height will remain constant. Why? Because there is no recombination. The voltage here is such that the recombination becomes negligible. All the electrons and ions which are produced in the initial ionization will be separated by the electric field. And you will get the electric pulse. And in this region, if you further increase the voltage, then the pulse height will remain constant. But it will depend upon the initial ionization, whether it is caused by a low ionizing radiation or by the high ionizing radiation. Okay. In the third region, it is known as proportional region. In this region, there is gas multiplication. Okay. There is gas multiplication, means the primary electron will produce the secondary electron, and further they will produce more electrons, and there is an avalanche at the anode, due to which large number of the charges get collected at the anode, which increases the height of the pulse. So in this region, as we increase the voltage, then what will happen? The height of the pulse will increase, and here you can see that it is proportional to the initial ionization. Then in the next region, it is known as region of limited proportionality. It is of no use because here the proportionality has been limited. Now come to the Geiger-Müller region. In the Geiger-Müller region, it is very sensitive region. Even a single ion pair produced can be detected by the detector which is working in this region. Kyunki yahan pe there is a chain reaction shuru ho jayegi, and you will get large number of avalanche in a few seconds. So that is why in this region, the height of the pulse will be very large. Okay, and the height of the pulse will no longer depend upon the initial ionization. If it is, whether it is a low ionizing power radiation or it is a high ionizing power radiation, it will not depend upon the initial ionization. Okay, and the sixth region is the continuous discharge region. After this, if you increase the voltage, then without the entry of any ionizing radiation, there will be, you will get the pulses, and that pulses are not because of the incoming radiation, it is because of the increased applied voltage. So these are the different six regions, and now we will discuss about these three detectors. The detector which is working in the ionization chamber region, the detector working in the proportionality region, and the detector which is working in the Geiger-Müller region. So that's all for today. Now we will discuss about the different gas detectors. So first come to the ionization chamber. So first of all, we will discuss ionization chamber, which works in the second region, which is known as ionization chamber region. So in case of this type of gas detector, we take a metal cylinder which acts like a cathode. The wall of this metal cylinder will act like a cathode, and which is filled with the gas, and the gas which is filled in this cylinder
कैन बी आइदर एयर, हाइड्रोजन और एनी इनर्ट गैस लाइक आर्गन टेकन एट एटमोस्फेरिक प्रेशर. बट इफ़ वी नीड टू डिटेक्ट द गामा रेज देन द प्रेशर मस्ट बी हाई एंड द थर्मल न्यूट्रॉन्स कैन बी डिटेक्टेड बाई यूजिंग बोरोन इन द फॉर्म ऑफ BF3 इन द चैम्बर. तो न्यूट्रॉन्स को डिटेक्ट करने के लिए हमें BF3 चैम्बर के अंदर लेना पड़ेगा, ठीक है. एंड हियर वी आर द गैस इज फील्ड एंड देयर इज अ सेंट्रल इलेक्ट्रोड. दिस इलेक्ट्रोड इज नोन एज एनोड एंड दिस एनोड इज इंसुलेटेड फ्रॉम दिस मेटल सिलेंडर और द कैथोड. एंड दिस एनोड इज कनेक्टेड टू द पॉजिटिव टर्मिनल ऑफ द बैटरी एंड द कैथोड इज कनेक्टेड टू द नेगेटिव टर्मिनल ऑफ द बैटरी. एंड देयर इज अ कैपेसिटेंस विच इज पैरेलल टू दिस रेजिस्टेंस आर द सर्किट. एंड व्हेनेवर एंड देयर इज अ विंडो एट दिस साइड फ्रॉम विच द आयनाइजिंग पार्टिकल्स विच इज टू बी डिटेक्टेड एंटर्स द गैस चैम्बर. सो वॉट हैपन्स वेन द आयनाइजिंग पार्टिकल्स एंटर द गैस चैम्बर देन इट विल कॉज द आयनाइजेशन. मीन्स द इलेक्ट्रॉन्स एंड द पॉजिटिव आयन्स आर फॉर्म्ड एंड द इलेक्ट्रॉन्स विल गो टूवर्ड्स द एनोड विच इज एट पॉजिटिव पोटेंशियल एंड द पॉजिटिव आयन्स विल मूव टूवर्ड्स द कैथोड विच इज एट नेगेटिव पोटेंशियल. एंड एज यू ऑल नो दैट द ड्रिफ्ट वेलोसिटी ऑफ द इलेक्ट्रॉन इज ग्रेटर एज कम्पेयर टू दैट ऑफ द पॉजिटिव आयन्स. सो दैट इज वाई द इलेक्ट्रॉन विल रीच द एनोड फास्टर एज कम्पेयर टू द पॉजिटिव आयन रीचिंग द कैथोड. सो द इलेक्ट्रॉन्स विल कलेक्ट एट द एनोड and then it will flow through this resistance giving rise to the pulse and this pulse is then fed to the amplifier and the counter unit for counting. So this is the basic principle of an ionization chamber. And from here you can see if we plot a graph between the applied voltage and the ionization current, what will happen. So on the y-axis we are having ionization current. So ionization current is directly proportional to the number of electron reaching the anode. Okay, so when the applied voltage is very low तो क्या होगा, जो electron और positive ion बने हैं they will experience very low electric field and such that they are not separated by the external field or the applied voltage. Okay, so here we can see that the applied voltage is not sufficient to separate the electrons and the positive ions and they will recombine. Okay, so recombination will take place at the low voltage. And as we increase the voltage, the recombination will decrease and the pulse height or you can say the ionization current will increase. Okay, so jitna kam hoga recombination, utne hi zyada electrons anode pe pahunchenge aur jiski wajah se jo ionization current hai wo increase hoga. Okay, so as the applied voltage is increased, the ionization current will increase and at applied voltage P, you can say that the ionization current become constant. So when it will become constant? When the recombination will become negligible or zero. Means now the potential is such that the all the positive ions and the electrons which were formed during the initial ionization all are separated by this applied voltage and the current in the current ionization current will become constant or saturated.
Okay, so after this P point you will get a saturation current. So now if you increase the applied voltage, the current, or you can say the height of the pulse, will remain constant. Okay, so now this current is known as the saturation current. The constant current is known as the saturation current, and at saturation this ionization current or the saturation current, it is related to the number n. And what is n? It is the number of ion pairs, or you can say number of electron produced per unit time, and it is given by this equation. So Is, which is the saturation current, it is equal to the number of electrons produced per unit time into the electronic charge, means charge on a single electron. Okay, so if this saturation current is large enough, means is of the order of microsecond, ये बहुत ही कम होता है microsecond से भी, if it is of microampere, then we can say that we can use a microammeter to measure this current. But if the currents are more smaller, then we need a more sensitive device to measure that current. तो उसके लिए हम क्या करते हैं, हम एक कैपेसिटर लगाते हैं विच इज़ पैरेलल टू द रेजिस्टेंस आर. ओके, सो नाउ द इलेक्ट्रॉन्स फ्रॉम द एनोड आर अलाउड टू कलेक्ट ऑन दिस कैपेसिटर, कैपेसिटेंस सी नॉट. तो अब देखो बच्चों, यहाँ पे अब दो कैपेसिटर होंगे. एक तो ये है जो हमने एक्सटर्नल कैपेसिटर लगाया है, दूसरा कैपेसिटर कौन सा होगा, ये जो गैस चैम्बर है वो भी एक कैपेसिटर की तरह एक्ट करेगा. कैपेसिटर बेसिकली क्या होता है, दो इलेक्ट्रोड्स होंगे एंड दीज आर सेपरेटेड बाय सम डिस्टेंस, एंड इन बिटवीन दीज टू इलेक्ट्रोड देयर इज सम मीडियम. सो दिस इज द कैपेसिटर. सो इट मीन्स दैट द सिलेंड्रिकल चैम्बर, मेटेलिक चैम्बर या गैस चैम्बर विल हैव सम इंटरनल कैपेसिटेंस, एंड दिस सी नॉट इज द एक्सटर्नल कैपेसिटेंस. सो इफ वी टेक सी एज द कंबाइंड कैपेसिटेंस ऑफ द चैम्बर एंड द एक्सटर्नल कैपेसिटेंस, एक्सटर्नल कैपेसिटेंस कितना है, सी नॉट, तो जो टोटल चार्ज है, देन द चार्ज ऑन दिस कंबाइंड कैपेसिटेंस कितना हो जाएगा, चार्ज, चार्ज विल बी इक्वल टू सी इंटू वी. ओके, एंड द सैचुरेशन करंट कैन बी गिवन बाय डी क्यू बाय डी टी, एंड इफ यू पुट द वैल्यू ऑफ क्यू हियर यू विल गेट सी इंटू डी वी बाय डी टी. और ये जो रेट ऑफ चेंज ऑफ वोल्टेज है, दैट कैन बी मेजर्ड विद द हेल्प ऑफ अ डिवाइस कॉल्ड इलेक्ट्रोमीटर, एंड दिस इलेक्ट्रोमीटर इज अ वेरी हाई इम्पीडेंस इंस्ट्रूमेंट. ओके, सो इफ द करंट्स आर वेरी स्मॉल, देन बाय दिस इलेक्ट्रोमीटर वी कैन फाइंड द रेट ऑफ चेंज ऑफ वोल्टेज अक्रॉस द कैपेसिटेंस multiplied by the capacitance, and this will give you the saturation current. Okay, so this is all about the working and construction of ionization chamber. Now let us see the uses of ionization chamber. It can be used to study the alpha particles, protons and the nuclei of the lighter elements. मीन्स इस डिटेक्टर को हम जो पार्टिकल्स विच आर हैविंग लार्ज स्पेसिफिक आयनाइजेशन कैन बी डिटेक्टेड विद द हेल्प ऑफ दिस टाइप ऑफ अ चैम्बर. ओके, तो जो अल्फा पार्टिकल्स हैं, प्रोटॉन्स हैं और जो न्यूक्लियाई है लाइटर एलिमेंट्स की, दे ऑल हैव लार्ज स्पेसिफिक आयनाइजेशन, सो दे कैन ईजिली बी डिटेक्टेड विद द हेल्प ऑफ अ आयनाइजेशन चैम्बर. And for the detection of neutron, as I have said earlier, that the chamber must be filled with the boron trifluoride.
fluoride. Okay, so we can detect the neutrons as well as the particles which are having large specific ionization with the help of the ionization chamber. Now let us see the limitations of ionization chamber. So the first limitation is that the chamber has to wait for several milliseconds before it is ready to detect the next particle. एक पार्टिकल के डिटेक्ट होने के बाद दूसरे पार्टिकल को डिटेक्ट करने के लिए द चैम्बर हैज़ टू वेट फॉर सेवरल मिली सेकेंड, जो कि इसका लिमिटेशन है. और इस टाइम के दौरान अगर कोई और पार्टिकल एंटर कर जाता है तो वो चैम्बर उसको डिटेक्ट नहीं कर पाएगा. नेक्स्ट है, as I have said in the advantages, that this detector is used to detect the particle which are having the high specific ionization. लेकिन जिन particles की low primary ionization है, जैसे कि beta rays और gamma rays, as they do not have enough ionization to give the pulses detectable above the ground noise, these cannot be detected. Okay, so the particles or radiations which are having the low ionization potential cannot be detected by this detector.